राहुल गांधी की सांसदी रद्द होने के खिलाफ और अडानी मुद्दे पर जेपीसी की मांग पर विपक्ष एकजुट है। सोमवार रात कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के घर 18 विपक्षी दलों के नेताओं की बैठक हुई, जिसमें आगे की रणनीति पर चर्चा की गई। बैठक में राहुल गांधी और सोनिया गांधी भी मौजूद रहे। वहीं डीएमके, एनसीपी, एनसीपी-बीआरएस, सीपीआईएम, आप, आरजेडी समेत टीएमसी के प्रतिनिधियों ने बैठक में भाग लिया। लेकिन वीर सावरकर पर दिए गए राहुल के बयान से नाराज उद्धव गुट की शिवसेना ने बैठक में हिस्सा नहीं लिया। बैठक के बाद कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने कहा कि बैठक में मोदी शासन के खिलाफ अभियान को जारी रखने का फैसला किया गया, जो लोकतंत्र को नष्ट कर रहा है।